तो दोस्तों ये है बिहार और देख सकते हैं कि बिहार में किस तरह से बाढ़ का कहर जारी है और बाहर में और देख सकते हैं कैसे गंगा जी का पानी बढ़ा हुआ है और बांध थोड़ा सा बांधा जब देखा हुआ है मिनी बांध है, तो मिनी बांध कर सकते हैं और ये बांध टूट चुका है लेवल बढ़ने के कारण और किस तरह का स्टार्ट हो गया है और उधर तो एक दो घर है जो कि एकदम पूरा बाढ़ से ग्रसित है और देख सकते हैं कैसे किसान अपने जानवरों को दूसरे जगह ले जाने की और कोशिश कर रहे हैं। देखो उधर दिखाओ कैमरा मैन को बोलेंगे उधर दिखाने के लिए।